यार भाई बच्चों को भी कि क्या चढ़ गया जो एटीट्यूड दिखा रहा है। 10 साल के 9 साल के बच्चे भी आजकल एटीट्यूड दिखा रहे हैं। तो ये देखने के लिए तुमको इंस्टाग्राम खोलना है और वो उधर ये सब दिख जाएगी तुमको। तो चलो हम लोग भी देखते हैं। ना हमारे पास पैसा है ना। सॉरी यार, ये दिखाना था तुम लोगों को बच्चों को, और ये तो बोना निकल गया। यार यही बोल रहा था, तो मैं तुमको दिखाऊं किसको। हमारे पास बॉडी है ना, हमारे पास दोस्त है। न्यू मान ले हम तो चूतिया, एक बार भिड़की देख लिए। यार ओपन चैलेंज दे रहा है और लेकिन खुद बाइक से छोटा रहेगा। यार तुम्हारे ऊपर मुत देंगे ना कोई तो भी तू डूब जाएगा।